फन विद लर्निंग में आपका स्वागत है। आज की हमारी कविता का शीर्षक है चिड़िया रानी। बच्चों मैं हूँ चिड़िया रानी, करती रहती हूँ मनमानी। उड़ जाती हूँ आसमान में, कभी उतरती इसी झील में। इसमें रहती मछली रानी, बनती है वह बड़ी सयानी। मुझे देख वह डर जाती है, जल के भीतर छिप जाती है। तुमने जो दाने बिखराए, उसको इस मछली ने खाए। मैं डाली पर चहक रही हूँ, सुंदरता को निरख रही हूँ। एक बार फिर से दोहराएं। बच्चों मैं हूँ चिड़िया रानी, करती रहती हूँ मनमानी। उड़ जाती हूँ आसमान में, कभी उतरती इसी झील में। इसमें रहती मछली रानी, बनती है वह बड़ी सयानी। मुझे देख वह डर जाती है, जल के भीतर छिप जाती है। तुमने जो दाने बिखराए, उसको इस मछली ने खाए। मैं डाली पर चहक रही हूँ, सुंदरता को निरख रही हूँ। धन्यवाद। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल।